तो मेरा एक दोस्त था, उसके कोई दूर के रिश्तेदार उनके घर में चले गए, हमारे लिए सब कुछ नया नया, मुंबई शहर, वहाँ की लैंग्वेज। वो रात को 11:30 बजे आया, नाश्ता करेंगे? मैंने कहा हाँ करेंगे नाश्ता। वो पोहा ले आया। अब मैं पोहे को देखूं और मेरे दोस्त मेरे मुंह की तरफ देख रहे हैं। मैंने पूछा मतलब ये किस पे छिड़क के खाना है, क्योंकि हमने कभी देखा नहीं था। मुझे लगा कुछ तो खाते होंगे इसके साथ कोई दही या पराठे आते होंगे। मैंने कहा पूरी डिश यही है? कहता हाँ। क्योंकि हम लोगों ने ना, हम तो लोहड़ी मनाते हैं ना पंजाब में, तो ये जो पोहा बना के हम लोग आग में फेंकते हैं, ये लोग मूंगफली हल्दी डाल के पेट में फेंक रहे हैं। हमें समझ में नहीं आया।